आखिर इस्लाम में छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहने को क्यों कहा जाता है? साइंटिस्ट ने जब छींक पर रिसर्च की तो हैरत अंगेज रिजल्ट सामने आया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस के मुताबिक छींक आने पर अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए और सुनने वाले को यरहमुकिल्लाह। छींक कोई मामूली चीज़ नहीं बल्कि अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नियामत है। जब हम छींकते हैं तो हमारा दिल एक सेकंड के लिए रुक जाता है और फिर दोबारा धड़कता है। यही वजह है कि अल्हम्दुलिल्लाह कहकर अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। मेडिकल साइंस ने भी ये बात साबित की है कि छींकना हमारे लिए कितना फायदेमंद है। एक छींक में लगभग लाखों जरासीम बाहर निकलते हैं। उसके अलावा हमारे फेफड़े भी साफ होते हैं। सुभान अल्लाह।